तो दोस्तों स्वागत करते हैं आपका फिर से एक नई वीडियो के साथ। तो हम आज आपको दिखाएंगे अपना एस्कॉर्ट 335। ये बहुत ही पुराना है और हमारे पास भी शायद उसे 10 साल से ज़्यादा हो गए हैं। हमने भी पुराना ही लिया था और हम आज आपको दिखाएंगे उसकी आवाज़ और उसकी कंडीशन कैसी है। तो बहुत पुराना ट्रैक्टर है एस्कॉर्ट 335। तो चलिए हम आपको अब दिखाते हैं एस्कॉर्ट। तो दोस्तों ये देखिए, ये है हमारा ट्रैक्टर एस्कॉर्ट 335। इसमें जो है हमने भी बैटरी रखवाई है। ये देख सकते हैं आप इसकी कंडीशन। दोस्तों हमारा कुछ ज़्यादा बड़ा काम तो है नहीं, बस खेतों की जुताई कर देता है और मिल पे गन्ने डाल देता है। बाकी किराया वराया तो हम करते नहीं। और ये देख सकते हैं आप, पिछले टायर हमने अभी नए चढ़वाए थे और अगले टायर भी नए ही हैं। और हमने नई बैटरी रखवाई थी। पिछली बैटरी भी हमारी काफ़ी चली थी, 4-5 साल से ज़्यादा चल गई थी। तो दोस्तों हम आपको इसकी अब आवाज़ सुनवाएंगे, इसकी कैसी आवाज़ है। आवाज़ बहुत शानदार है इसकी एस्कॉर्ट 335 की। इसकी आवाज़ की वजह से ही हमने ये ख़रीदा था। आवाज़ जो है इसकी बहुत ही सॉलिड आवाज़ में है। ये देखो नए जैसी आवाज़ है ट्रैक्टर की। आज ट्रैक्टर जा रहा हमारा बहुत बढ़िया ट्रैक्टर, बहुत ही शानदार आवाज़ है, नए जैसी आवाज़ है। 1996 मॉडल है, बहुत बेहतरीन, क्या शानदार आवाज़ है।